Hello everybody, welcome to my channel Chapter Chat, and today we are going to read a very famous poem, The Brook by Alfred Lord Tennyson. So Alfred Lord Tennyson was a British poet who was born on 6th August 1809 and he died on 6th October 1892. He was the poet laureate of Great Britain and Ireland. And this particular poem, The Brook, it was written in 1886. It is a 52 lines poem and the rhyme scheme is AB AB. And what is the theme? The theme is beauty of nature. Here the speaker is a brook. Brook is a water body like a stream, and the speaker is the body of water, the brook, and it shares its experience that how it is flowing. So let's start the poem. So those who are watching the video, please do subscribe my channel. So let's start. I come from haunts of coot and hern. So here the brook, it is sharing its story and it is telling I start from the water body where I come from, herns, and herns means a type of water bird. तो ये ब्रूक जो है वो अपनी जर्नी शुरू कर रहा है और वो कह रहा है कि मैं वहाँ से स्टार्ट होता हूँ जहाँ पे मैं एक वाटर बॉडी हूँ, मैं फ्लो करते करते जाता हूँ और मैं वहाँ से अपनी जर्नी शुरू कर रहा हूँ जहाँ पे वो वाटर बर्ड्स जो होते हैं, हर्न्स जहाँ पे होते हैं, मैं वहाँ से अपनी जर्नी शुरू कर रहा हूँ. आई मेक अ सडन सैली. सो ये ब्रूक जो है वो सडनली अपना स्पीड जो है कभी बढ़ा देता है, कभी वो ज़्यादा वाटर फ्लो में चला जाता है और कभी अपनी स्पीड वो कम कर देता है. एंड स्पार्क्स आउट अमंग द फर्न इट टू ब्रिकर डाउन अ वैली. सो ये जो ब्रूक है, द ब्रूक फ्लोज विद इन स्मॉल प्लांट्स. ये जो ब्रूक है कभी कभी ये छोटे छोटे जो प्लांट्स होते हैं उनसे गुजरते हुए वो जाता है और जब वो प्लांट्स से वो पानी जब उन प्लांट्स को टच करते हुए जाता है तो उनमें जब सूरज की रोशनी पड़ती है तो वो पानी बहुत चमकने लगता है और वो बहुत सुंदर दिखते हैं. So the brook slowly reached a valley to bicker down a valley. अब वो ब्रूक कहाँ जा रही है? अब वो ब्रूक बहते बहते एक वैली में जा रही है. By 30 hills I hurry down or slip between the ridges. So 30 hills I hurry down means the brook says it has crossed 30 hills. उस ब्रूक ने 30 हिल्स क्रॉस कर लिए हैं. और स्लिप बिटवीन द रिजेस. रिजेस क्या होता है? जो पत्थर होते हैं. और वो ब्रूक जो है वो कभी कभी जो पत्थर होते हैं बड़े बड़े उनको भी क्रॉस करते हुए वो आगे बढ़ती है. बाय 20 थॉर्प्स अ लिटिल टाउन. थॉर्प्स मीन्स विलेजेस. और उसने उस ब्रूक ने 20 विलेजेस क्रॉस कर लिए हैं. एंड अ लिटिल टाउन. तो वो कह रही है कि उसने 20 विलेजेस और एक छोटा सा टाउन उसने क्रॉस करके वो आगे बढ़ रही है. एंड हाफ 100 ब्रिजेस. हाफ 100 ब्रिजेस मीन्स 100 का हाफ मीन्स 50. सो इट हैज़ क्रॉस्ड 50 ब्रिजेस. Till last my Philip's farm I flow. Till last my Philip's farm means the brook reached a farm. और जो ये फार्म है, the farm is owned by a man named Philip. तो ये फिलिप का जो फार्म है वहाँ पे भी वो बहते बहते वो ब्रूक अभी आ गई है. To join the brimming river. और वो ब्रूक कहाँ जा रही है? धीरे धीरे वो ब्रूक जा रही है एक टू जॉइन द ब्रिमिंग रिवर. वो एक बड़े से नदी में जाके मिल जाएगी. For men may come and men may go, but I go on forever. तो यहाँ पे ब्रूक कह रही है जो ह्यूमन बींग्स हैं वो आते रहते हैं जाते रहते हैं. मीन्स जो ह्यूमन बींग्स हैं उनकी बर्थ होती है, वो एक पर्टिकुलर टाइम लिमिट के लिए वो अपना लाइफ एंजॉय करते हैं और उनकी डेथ हो जाती है. बट आई गो ऑन फॉर एवर. पर मैं जो ब्रूक हूँ, मैं जो स्ट्रीम है उसकी डेथ कभी नहीं होती है. रिवर की डेथ कैसे होगी? रिवर्स आर इटर्नल. तो वो वह कह रही है कि ह्यूमन बींग्स की बॉर्न होते हैं ह्यूमन बींग्स और उनकी डेथ होती है, बट मेरा ऐसा कुछ भी नहीं है. रिवर्स आर इटर्नल. वो हमेशा बहती जाती है. आई चैटर ओवर स्टोनी वेज और लिटिल हार्प्स एंड ट्रबल्स. सो आई क्लैटर ओवर स्टोनी वेज मीन्स आई क्रॉस ऑन स्टोनी वेज. जो ये ब्रूक है वो पथरीले रास्तों से भी क्रॉस होके वो जाती है. एंड वेन द ब्रूक मूव्स इन टू द लिटिल हार्प्स एंड ट्रबल्स. और जब वो उन पथरीले रास्तों से क्रॉस करके जाती है तो उनमें उस ब्रूक में एक पर्टिकुलर साउंड निकलता है और वो म्यूज़िक की तरह रिदम होता है. जो जब वो स्टोन से टकरा के जब वो छोटी सी ब्रूक बहती जाती है तो उसमें से एक प्यारी सी धुन निकलती है और वो धुन बहुत अच्छा सुनने के लिए बहुत मेलोडियस होता है. आई बबल इनटू एडिंग बेस.
Bubble means I flow into the Eden bays. Bays क्या होता है? Bays means a large water body like the Bay of Bengal. तो वो कह रही है कि वो बहते बहते जाके ऐसे बड़े बड़े ओशंस में जाके वो मिल जाती है. I babble into the pebbles. So the river banks, तो जो रिवर बैंक्स होते हैं उनमें पेबल्स होते हैं, तो वो पेबल्स को ब्रश करते हुए वो जो स्ट्रीम है वो चली जाती है, आगे बहती जाती है. विथ मैनी अ कर्व माई बैंक्स आई फ्रेट. सो हियर द ब्रूक इज टेलिंग, वो जैसे जैसे बहती जाती है उसमें कभी कर्व्स आते हैं, वो कभी हमेशा स्ट्रेट नहीं बहती, वो कभी कर्व लेती है, कभी राइट डायरेक्शन में मुड़ती है, कभी लेफ्ट डायरेक्शन में मुड़ती है. एंड शी फ्लोज into farms and by a field and fallows or many a fairy land फॉर्टलैंड सेट. तो वो कह रही है मैं कभी फार्म लैंड से होके जाती हूँ, कभी फील्ड में से गुजरते हुए जाती हूँ, और मेरा कोई उस ब्रूक का एक पर्टिकुलर स्ट्रेट अवे रास्ता नहीं है, वो कहीं से भी वो घुस के वो बहती जाती है. With willow weed and mallows I chatter chatter as I flow. Willow weed means grasslands. जो ये ब्रूक है वो कभी कभी द ब्रूक ऑल्सो मूव्स विद इन द ग्रासलैंड्स, वो ग्रासलैंड से भी होते हुए जाती है. एंड मैलोज मीन्स फ्लावर गार्डन्स. जो वो कभी कभी इतने सुंदर रास्तों से गुजर के वो जाती है कि ऐसा लगता है कि वहाँ पे परियां रहती हों. वो इतनी सुंदर जगहों से वो मूव करते हुए जाती है कि वो अपनी लाइफ में इतनी अच्छी अच्छी जगह देख रही है कि वो ऐसे लगता है कि वो वहाँ पे फेरीज रहती होंगी. वो इतनी ब्यूटीफुल जगह से वो पास करते हुए वो जाती है. I chatter chatter as I flow. So जैसे ही ब्रूक मूव करते हुए आगे जाती है वो वैसे ही उसके रिवर जब वो पास होता है तो उसके जब वो रब होता है स्टोन से तो उसमें से एक बहुत प्यारी धुन निकलती है और वो म्यूज़िक बहुत अच्छा होता है. टू जॉइन द ब्रिमिंग रिवर. सो द ब्रूक इज़ गोइंग टू जॉइन अ ब्रिमिंग रिवर. वो जाके एक बड़ी सी जो वाटर बॉडी है वहाँ पे वो मिल जाएगी. For men may come and men may go, but I go on forever. Again the brook is saying, for men may come and men may go means human beings, they will take birth, they will serve their life and they will die, but I will go on forever. जो मेरी जो continuity है वो I am eternal. The brook is telling that I am eternal, I am not going to die. I went about in and I out. So the brook moves slowly. वो slowly move करती आगे बढ़ती है. With here a blossom sailing and here and there a lusty trout. So blossom sailing means when the brook is flowing, जब वो छोटी सी ब्रूक वो बहती हुई जाती है तो वो अकेली नहीं बहती, उसमें कभी कभी छोटे छोटे फ्लावर्स जो हैं वो भी बहते चले जाते हैं. एंड हियर एंड देयर अ लस्टी ट्राउट. ट्राउट मीन्स फिश. और उस ब्रुक में क्या होता है, वो ब्रुक में साथ साथ उसमें फिश भी बह के चले जाते हैं, फिश भी उसमें बहते रहते हैं. एंड हियर एंड देयर अ ग्रेलिंग एंड हियर एंड देयर अ फोमी फ्लेक. सो हियर द ब्रुक इज टेलिंग द फिश इज ऑल्सो फ्लोइंग विद मी. मैं अकेली नहीं बह रही हूँ, मेरे साथ जो फिश है वो भी बहते बहते जा रही है. एंड हियर एंड देयर अ फोमी फ्लेक. फोमी फ्लेक मीन्स व्हेन यू सी जो ये ब्रुक है जब वो बहती बहती जाती है उसमें क्या होता है, कई बार उसमें वो पानी रब हो के ऊपर सरफेस पे एक फोम लेयर बन जाती है. तो वो वही कह रही है कि एज द ब्रुक इज ट्रैवलिंग उसके ऊपर कभी कभी ये फोम जैसा लेयर भी बन जाता है. Upon me as I travel, with many a silvery water break above the golden gravel. So within the banks of the river, जो ये ब्रुक जब बहती जा रही है उसके साइड में जो रिवर बैंक्स होते हैं वहाँ पे छोटे छोटे स्टोन्स होते हैं और उन छोटे छोटे स्टोन्स पे जब सनरेज गिरता है तो वो चमकते हैं और बहुत खूबसूरत दिखता है. तो जिससे कि वो ब्रुक्स और बहुत सुंदर दिखती है, वो उसकी खूबसूरती और बढ़ जाती है. Above the golden gravel, they shine like gems. तो वो ब्रुक वही कह रही है कि उन पत्थरों पे जब सूरज की रोशनी गिरती है तो वो स्टोन्स जेम्स की तरह, हीरे मोती की तरह वो चमकने लगते हैं. And draw them all along in flow. The brook takes them all along with her into the big ocean. और वो ब्रुक कह रही है कि उसके साथ जितने भी छोटे छोटे फ्लावर्स हैं, लीव्स हैं, जो फिश हैं, वो उन सब को अपने साथ बहा के ले जाती है. Where? To join the brimming river, to join the large water body.
For men may come and men may go, but I go on forever. So again the brook is telling, for men may come. These lines, the brook is repeatedly repeating these lines. वो बार बार ये कह रही है कि human beings they come for a short period of time and they go, but I go on forever. The brook is basically comparing human beings to the ब्रूक herself, कि ह्यूमन बींग्स जो हैं उनकी लाइफ टाइम लिमिटेड होती है. दे आर इन द अर्थ फॉर अ लिमिटेड टाइम पीरियड, बट द ब्रूक विल गो ऑन फॉर एवर. वो हमेशा फ्लो करती रहेगी. आई स्टील बाय लॉन्स एंड ग्रासी प्लॉट्स. सो द ब्रूक इट मूव बाय लॉन्स एंड ग्रासी प्लॉट्स. जो ये ब्रूक है वो कभी कभी लॉन्स में, लॉन्स मीन्स हेज़ल ट्रीज, जो बड़े बड़े हेज़ल ट्रीज होते हैं उनके नीचे से वो ब्रूक फ्लो करती हुई जाती है, और कभी कभी वो ग्रासी प्लॉट्स में भी फ्लो करते हुए वो जाती है. आई ग्लाइड बाय हेज़ल कवर एंड फ्लो, एंड ब्रूक इज टेलिंग आई फ्लो अंडर द हेज़ल ट्रीज. I moor the sweet forget-me-not, that plant that grows for happy lovers. So the brook swept away the forget-me-not plant. You know, forget-me-not plant एक बहुत छोटी सी प्लांट होती है जो ऐसे रिवर के साइड में वो उगती है. एंड इफ़ यू टच द टच मी नॉट प्लांट, वो अपने प्लांट जो लीफ होते हैं उनको वो कवर कर लेती है. सो एंड टच मी नॉट प्लांट दे ग्रो फॉर, इट इज़ अ सिंबल ऑफ लव. तो वो वही कह रही है कि जो ये टच मी नॉट प्लांट होते हैं उनको भी वो टच करते हुए जा रही है. And these plants are a symbol of love. I slip, I slide, I gloom, I glance. So the brook says, I slip, I slide, I glide, I move. सो उसकी जो मूवमेंट है वो एक पर्टिकुलर टाइप की मूवमेंट नहीं है कि वो एक स्ट्रेट लाइन में जा रही है. वो कभी ग्लाइड करती है, कभी स्लाइड करती है, कभी स्विम करती है, कभी कर्व लेती है. सो द ब्रूक मूव्स इन ऑल वेज. वो अपने ही धुन में वो बहुत मज़े से वो इंजॉय करते हुए वो बहती जाती है. अमंग माई स्किमिंग swallows, swallows means birds. सो दीज अमंग माई स्विमिंग swallows में समटाइम्स उस ब्रुक में बर्ड्स आते हैं. द बर्ड्स कम, दे ड्रिंक द वाटर, एंड सम बर्ड्स दे कम टू कैच स्मॉल इंसेक्ट्स. उस ब्रुक में क्या होता है, छोटे छोटे जो वाटर इंसेक्ट्स होते हैं, जो बहुत सारे इंसेक्ट्स भी होते हैं उस ब्रुक में. तो बर्ड्स आते हैं, पानी पीते हैं, और वो उन इंसेक्ट्स को भी लेके जाते हैं और वो इंसेक्ट्स को खा लेते हैं. I make the netted sunbeam dance against my sandy shallows. So netted sunbeams means जो ब्रुक्स हैं, जो ब्रुक नीचे बहती हुई जा रही है और ऊपर पेड़ हैं, तो सनरेज जब उन पेड़ों पे गिरती है तो कहीं पे धूप, कहीं पे छाँव होता है, तो इसको बोला गया है नेटेड सनबीम. सो जो सनरेज जो वो पत्तों पे गिरते हैं तो वो एक नेट की तरह वो शो होता है, एज इफ इट इज़ अ नेट. जो हर तरफ वो सनरेज नहीं गिरते. कहीं जहाँ पत्ते होते हैं वहाँ पे छाँव होता है, जहाँ पत्ते नहीं होते वहाँ पे सनरेज गिरती है. I murmur under moon and stars in babbling wilderness. So again the brook is telling, when I travel at night, a slow voice comes. जब वो ब्रुक रात को बहती है तो अंडर द मून एंड स्टार्स वो जब फ्लो करती रहती है तो पत्थरों से टकराती है, और जब कहीं अप से डाउन जाती है तो उसमें एक बहुत अच्छी सी म्यूज़िक निकलती है, एक धुन निकलती है, और वो धुन रात को सुनने से वो धुन बहुत प्यारी होती है. I linger by my shingly bars. So shingly bars means when the brook moves, sometimes there are small stones and the brook slow down the movement. तो वो ब्रुक कह रही है कि मैं हमेशा एक ही पर्टिकुलर स्पीड से नहीं जाती हूँ, मैं कभी कभी अपना स्पीड कम भी कर देती हूँ. I loiter around my erises means water plants. Erises means water plants. When the brook reaches a certain points, water plants, वो जहाँ पे बहुत बड़े बड़े वाटर प्लांट्स होते हैं तो वो अपना स्पीड जो है वो कम कर देती है. And out again I curve and flow to join the brimming river. और वहाँ से वो अपनी स्पीड कभी ज़्यादा करती है, कभी अपना स्पीड वो कम करती है, and this is the way she flows into her destination. To join the brimming river. और वो कहाँ जाती है? To join the brimming river. For men may come and men may go, but I go on forever. Again the brook is telling, for men may come, that human beings they will come and they will go, but I will be eternal. मेरी डेथ कभी भी नहीं होगी. So this is the end of the poem. And what is the theme of the poem is beauty of nature. जो ये ब्रुक है
वो अपना ब्यूटी दिखा रही है कि वो कैसे फ़्लो करती है, और वो जब वो फ़्लो करती हुई जाती है तो उसके साथ क्या होता है, वो कहाँ कहाँ से गुज़रती है, और उसकी वो उसने स्टार्ट कहाँ से किया था और उसका डेस्टिनेशन जो है वो कहाँ पे है. So this is the end of the poem. I hope you like the poem and please do subscribe my channel for more videos. Thank you.